भाई जी ये बलिनो आई है, वाटर पंप इसका आवाज़ कर रहा है। एक बार स्टार्ट करके दिखा देते हैं आपको। स्टार्ट कर भाई। ये जो खड़ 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 की जो साउंड आ रहा है ये वाटर पंप का है। अब इसकी जो है बेल्ट वगैरह निकाल के और वाटर पंप खोल के देख लेते हैं कि अंदर क्या दिक्कत है। तो ये हमने बेल्ट निकाल लिया है, वाटर पंप हाथ से घुमा के देखते हैं। इसी के अंदर साउंड है तो इसको बाहर निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि भाई वो सामने जो जगह है वहाँ से हमने निकाला है ये वाला वाटर पंप। ये पुराने वाला है जो निकला है, और इसके जगह पे हम डालेंगे ये वाला TVS कंपनी का है वाटर पंप। ये लगाएंगे और लगाने के बाद गाड़ी स्टार्ट करके फिर दिखाएंगे आपको। अब ये डलेगा इसमें कूलेंट यहाँ पे। अब हमने अपनी तरफ से ओके काम कर दिया है, गाड़ी स्टार्ट है, देख सकते हैं कोई आवाज़ नहीं है।